वॉइस। पक्षियों की आवाज। कौन से पक्षी की आवाज कैसी होती है ये करेंगे, ठीक है बच्चों। पहले मैं फोन में आपको वीडियो चला के दिखाऊंगी भी कौन सा पक्षी कैसे बोलता है। फिर आपको दिखाने के बाद पूछूंगी आपसे कि पक्षी ये कौन से पक्षी की आवाज है, ठीक है बच्चों। ठीक है, बोलो जोर से। चलो स्टार्ट करते हैं। बच्चों चिड़ी की आवाज है। किसकी आवाज है? चिड़ी की। सभी देख लो। किसकी आवाज है? मोर की आवाज। मोर की आवाज है, ध्यान से सुनो। मोर कैसा दिखता है ये देखो सामने, ऐसे दिखता है। ये देखो कोयल की आवाज है बच्चों, कोयल की आवाज है ये। सभी देखो ध्यान से सुनो आवाज भी। ये देखो पैरट की आवाज। कबूतर की आवाज है ये। किसकी आवाज है? ये कौवे की आवाज। किसकी आवाज है ये? हाँ, इंग्लिश में क्रो कहते हैं इसे। बच्चों आपने सभी ने पक्षियों की आवाजें सुनी अभी अभी। पता चला कौन सा पक्षी कैसे आवाज करता है? पता चला? अब मैं ये आपको वीडियो में उनकी वॉइस सुनाऊंगी, आपने बताना है ये कौन सी पक्षी की वॉइस है, ठीक है बच्चों। किसकी आवाज है ये? किसकी आवाज है? हाँ। कौवे की। किसकी आवाज है ये? किसकी आवाज है? हाँ, क्रो की। ये किसकी आवाज है? किसकी आवाज है ये? ये किसकी आवाज है? किसकी आवाज है ये? कोयल। किसकी आवाज है? किसकी आवाज है? किसकी आवाज है? हाँ, इंग्लिश में इसको स्पैरो कहते हैं। ये किस पक्षी की आवाज है? हाँ, किसकी आवाज है ये? सभी बच्चों को